देखिए दोस्तों, मैं आज दिखाने जा रहा हूँ ट्रैक चेन का जो ग्राउजर है उसको कैसे जांच करें, नापें। लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक लाइक बटन जरूर दबाएं। ऐसे ऐसे वीडियो में आपको दिखाता रहूँगा दोस्तों। देखिए ये डेप्थ गेज है, देखिए यहाँ पे इसको ग्राउजर के पास में ऐसे रख करके ये एडजस्टिंग है, इसको एडजस्ट करना है और इसको दिखाना है ये कितना है। ये देखिए हमारे पास अभी 30 mm है, जो कि इसका स्टैंडर्ड हाइट 72 mm रहता है। अभी हमारे पास 30 mm है। ये जो है अभी चेंज करने के लिए